मम्मी आज ये साड़ी पहन लूं? हाँ पहन ले, लेकिन प्रसाद तो बना लेती। ठीक है पहन के बना लूंगी। मम्मी मेरी हरी चूड़ी रखी थी, कहाँ गई? अंदर वाले रूम में रखी है। जब से हुआ तेरे नजदीक है सब ठीक है। ये क्या है? में कम ध्यान ज्यादा ख्याल जो मिलके मजा है हाँ वो सवालों में है।